भी हो रहा है। डर लग रहा है कहीं मुझे तो कोरोना नहीं हो गया। सांस में भी प्रॉब्लम हो रही है। सर, इसे मैं क्या करूं? अरे घबराओ नहीं, घबराओ नहीं, टेंशन ना लो, बी पॉजिटिव। आप योगा करते रहो और साथ में कच्ची की हल्दी के अंदर से एक बहुत अच्छा एंटीऑक्सीडेंट निकलता है जिसे कुर्कुमिन कहते हैं। वो एंटीबायोटिक्स के साथ साथ सूजन को कम करने में और खांसी को ठीक करने में बहुत अच्छा हर्ब्स है। साथ में काली मिर्च जो एंटीऑक्सीडेंट है, थ्रोट इन्फेक्शन में काम करती है। आंवला जिसके अंदर विटामिन सी भरपूर मात्रा में होती है। हरड़ जो स्नायु तंत्र को मजबूत करती है। और ये सब चीज़ मिलती हैं कुर्कुमिन प्लस के अंदर। बीमारी की ये मंजूरी के लीजिए, बाद ठीक हो जाओगे। 140 रोगियों पर परीक्षण। हल्दी काली मिर्च के मिश्रण से बनी दवा है ये। खांसी तो ठीक नहीं हो रही है बिल्कुल भी। इसके लिए 10 मूल क्वाथ जो कफ को जमने नहीं देता, और कंकरी, और साथ में गिलोय जो आपके बुखार को और दर्द को भी कम करेगा। वसाका अर्थात काला बांसा, तुलसी, पीपली, सौंठ और काली मिर्च, ठीक है। और ये सबसे अच्छी बात है, ये मिलती है रेस्पोकेयर जो आयुशांते का प्रोडक्ट्स है। रेस्पोकेयर के अंदर आप एक एक कैप्सूल 3 टाइम लीजिए, बिल्कुल भी खांसी नहीं होगी, आपको बहुत आराम मिलेगा। बहुत अच्छे एंटीऑक्सीडेंट इसके अंदर हैं। अच्छा सर, इसके कोई नुकसान तो नहीं है? अरे नहीं नहीं, ये सब आयुर्वेदिक औषधियाँ हैं जिनके कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होते। और इनको अगर आपको बुखार है या जो भी आपके डॉक्टर्स आपको दवाई दे रहे हैं उनके साथ भी इनको आप ले सकते हैं। इनके कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं हैं। अपना ध्यान रखिए। मुझे तो बहुत वीकनेस भी हो रही है सर, बहुत ज़्यादा कमजोरी महसूस हो रही है। उसके लिए तुम कोई एंटीऑक्सीडेंट लो, मल्टीविटामिन्स लीजिए। हाँ, याद आया, सी बकथोर्न। अरे ये हिमालयन बेरी है जिसके अंदर ओमेगा 3, 6, 7, 9 आपको मिल जाते हैं। और बहुत ज़्यादा मात्रा में विटामिन सी मिलता है। सभी विटामिन्स, मिनरल्स इसके साथ होंगे जो आपके इम्यून सिस्टम को बहुत मजबूत करता है। इनसे काफ़ी लोगों को आराम मिल रहा है। तो अपने इम्यून सिस्टम को बढ़ाने के लिए आप सी बकथोर्न लीजिए, बहुत ज़रूरी है। और अपने परिवार को भी दीजिए ताकि वो भी इस वायरल की चपेट में ना आए। थैंक यू सर। मुझे तो लग रहा था कि मैं अब बचूंगी ही नहीं, लेकिन आपकी विश्वास भरी बातों से मुझे लग रहा है मैं बिल्कुल ठीक हो जाऊंगी। थैंक यू वेरी मच। अरे बिल्कुल बिल्कुल, मुझे उम्मीद है आप बिल्कुल जल्दी ठीक होंगे। और ये बातें अपने साथ साथ बहुत सारे लोगों को ज़रूर शेयर करें ताकि इन सारी चीज़ों का सभी को फ़ायदा हो और सभी स्वस्थ रहें। धन्यवाद। के अस्पताल में आईसीएमआर की मंजूरी के बाद 140 रोगियों पर परीक्षण। हल्दी काली मिर्च के मिश्रण से बनी दवा है ये। इसे माना जा रहा है इम्यूनिटी बूस्टर।